नमस्कार दोस्तों, आज आए हैं विंडो एसी की सर्विस करने। बिना निकाले करेंगे इसकी सर्विस। अभिषेक ने फटाफट जेट पंप फिट कर लिया। हम चढ़ गए फटाफट सीढ़ी से, पहुंचे सीधे एसी के पास। उसके ढक्कन फिल्टर वगैरह निकाले और बढ़िया तरीके से जेट पंप से इसकी कूलिंग कॉइल को साफ करना, एकदम मस्त तरीके से धो दिया। उसके बाद लेके पहुंचे सीढ़ी को बाहर, लगाई छज्जी के नीचे और धैड़ फैड़ चढ़ गए छज्जी के ऊपर। छज्जी के ऊपर चढ़ने के बाद सीधे पहुंचे एसी के पास और इसकी बाहर से भी कंडेंसर कॉइल को एकदम धोना शुरू कर दिया। एकदम मस्त तरीके से धो दिया, एकदम चमका दिया, नया कर दिया। उसके बाद अभिषेक ने उसका ढक्कन फिल्टर वगैरह साफ किया और हम लेके पहुंचे फिल्टर जाली को, ढक्कन को पहुंचे एसी के पास और फिट कर दिया। फिट करने के बाद एकदम मस्त तरीके से कपड़े से साफ किया। कपड़े से साफ करने के बाद एकदम चमका दिया, नया कर दिया, समझ लो नया कर दिया। उसके बाद किया एसी ऑन और ऑन करने के बाद एसी को चेक किया तो एकदम मस्त कूलिंग कर रहा था एसी। टाटा बाय बाय।